संगत जी, अगर आपको सबसे पहले शब्द धुन सुनेगी ना कभी भी, तो आपको संगत जी जंगूर की आवाज सुनेगी। जैसे जंगूर की आवाज होती है ना। अब अगर मेरे किसी भाई को या मेरी किसी बहन को जंगूर की आवाज नहीं पता वो कैसी होती है, अगर आपके घर के पास कोई खेत है या आपके घर के पास कोई खाली प्लाट है, उस प्लाट में से उस खेत में से जब पूरी रात हो जाती है तब वह आवाज आती है। जब एकदम से सन्नाटा होता है तब वो आवाज आती है जो जंगूर की आवाज होती है। ज्यादातर जो गांव के लोग होते हैं उसको टिड्डी भी बोल देते हैं कि ये टिड्डी की आवाज है। उसको टिड्डी भी बोलते हैं और जंगूर भी बोलते हैं। आपको सेम टू सेम वैसी आवाज आएगी जो पहली आवाज है। उसके बाद संगत जी शंख होता है जो जो मंदिरों में बजता है, और भी आपने कई जगह पर सुना होगा। शंख की आवाज होती है ना जो, वो ऐसे भी आवाज आपको आपके अंदर से आएगी। बादल गरजते हैं जब, आपने सुनी होगी आवाज, बादल कैसे गरजते हैं, ऐसी आवाज भी आपको आ सकती है। जैसे नदियां होती हैं बहुत बहुत बड़ी, उनके झरने होते हैं बहुत बहुत बड़े, सेम वैसी आवाज। जैसे नदियां चल रही होती है, झरने चल रहे होते हैं, सेम आपको वैसी ही आवाज आएगी। जहां आपको संगत जी जैसे मंदिर में एक बहुत बड़ी घंटी होती है, उसको जब कोई बच्चा या कोई बड़ा बजाता है घंटी को, ऐसी आवाज भी आ सकती है। हारमोनियम की आवाज आ सकती है। ऐसे मीठी मीठी आवाजें आपको आपके अंदर से आ सकती है। अगर आपको कभी भी कोई भी आवाज सुन रही है ना, आपने बस उसको सुनते रहना है। ना आप में सोना है, ना आप में उस आवाज के बीच में खो जाना है। आप बस उस आवाज का आनंद लो, उस आवाज का मजा लो। उसके बाद आपको जो बाद में आवाज है वो अपने आप ही आना शुरू हो जाएगी। ये ना जैसे बच्चे की क्लास होती है ना, कि पहले नर्सरी, फिर LKG, फिर UKG, फिर फर्स्ट सेकंड, ऐसे ये भी संगत जी हमारी क्लासें होती है। हम अगर बोले ना कि हम सीधा ही सचखंड पहुंच जाए, वो हम में ताकत नहीं है, वो हमारे गुरु में ताकत है। अगर वो हमारा गुरु चाहे तो वो एक ही पल में हमें वहां पर लेकर जा सकता है। अगर हमारा गुरु चाहे ना, तो संगत जी वो एक पल में ना हमें लेकर जा सकता है सचखंड में। उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन होता क्या है, हमारे कर्म ही ऐसे होते हैं, हमारे कर्म ही ऐसे होते हैं। हमारा गुरु हमारे लिए ही सोचता है कि ये जल्द से जल्द अपने कर्म खत्म कर ले। अब देखो संगत जी, अगर हमारे ऊपर कोई तकलीफ आती है, हमारे ऊपर कोई दुख आता है, हमारे ऊपर कोई बहुत कष्ट आता है, हमारे अंदर जो सबसे पहली बात है, हमारे अंदर जो सबसे पहली बात है वो ये आएगी कि मैं बहुत अच्छा हूं, मैं एक सत्संगी हूं, मैं तो भजन सिमरन भी करता हूं, मैं तो सेवा पर भी जाता हूं, मैं तो जो भी उस मालिक का हुक्म है उसमें रहता हूं। लेकिन ये मेरे ऊपर जो कष्ट आया, ये कम होने की बजाय बढ़ता ही जा रहा है। कष्ट आया ना जो मेरे ऊपर, वो बढ़ता ही जा रहा है, कम नहीं हुआ। ये ज्यादातर आप ना, जितने भी मेरे भाई हैं, जितनी भी मेरी बहनें हैं, इस बात को मेरी नोट करना। जो आपकी जिंदगी नामदान लेने से पहले की जिंदगी थी, वो संगत जी आपकी कुछ और ही थी। वो कुछ और ही ऐसे थी कि आप एक बेपरवाह से थे। आपको किसी भी बात की कोई भी आपको टेंशन नहीं हुआ करती थी। आप अपनी जिंदगी बड़ा ही इंजॉय के साथ, बड़ा ही आनंद के साथ जीते थे। अगर जेब में कुछ है तब भी ठीक है, अगर जेब में कुछ नहीं है तब भी ठीक है। ऐसी जिंदगी आप जीते थे। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही आपने उस मालिक से
उस परमात्मा से नामदान लिया, आपके कष्ट बहुत ही ज्यादा बढ़ गए, आपके ऊपर इल्जाम भी लगने लग गए। आपके ऊपर ना, जितनी मेरी बहनें सुन रही है, जितने मेरे भाई सुन रहे हैं, आपके ऊपर लोगों ने झूठे इल्जाम तक लगाए हैं। आप चाहे मेरे को ना बताओ, लेकिन वो मालिक जानता है सब कुछ। जब आपने उस मालिक से नामदान लिया था, नामदान लेने के बाद आपने अपने घर पर बैठना शुरू किया था, सिमरन करते थे, भजन करते थे, सेवा पर जाना शुरू कर दिया। अपनी जो लाइफ थी, अपनी जो जिंदगी थी, उसको हमने सही ट्रैक पर लाना शुरू कर दिया। जैसे ही हमने ये सोचा कि मैं एक बहुत ही बढ़िया, एक बहुत ही अच्छा इंसान हूं, हमारे ऊपर लोगों ने इल्जाम लगाने शुरू कर दिए। किसी ने धोखे का इल्जाम लगा दिया, इसने मेरे साथ ये धोखा किया है। किसी ने झूठ बोलने का इल्जाम लगा दिया कि आपने उनके साथ जे झूठ बोला है। अब जे मैं किनको बोल रहा हूं, जितनी भी संगत है जिनके साथ ऐसा हुआ, उनको खुद ही पता चल जाएगा। जितनी भी संगत है ना जिनके साथ ऐसा हुआ, उनको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ, आप ठीक बोल रहे हो, ऐसा ही हुआ था हमारे साथ। लोगों ने ना संगत जी झूठे झूठे इल्जाम लगाने शुरू कर दिए आपके ऊपर। जब आपने नामदान लिया, आपका जो बॉस था आपसे बड़ा प्रेम करता था। जब आपने नामदान नहीं लिया था ना, आपका जो बॉस था ना, जहां आप जॉब करते हो, उसने बहुत प्रेम किया आपको। जैसे ही नामदान लिया, वो हमारा बॉस ही हमारे साथ नफरत करनी शुरू कर दी। जैसे ही नाम सिमरन करना शुरू किया, भजन करना शुरू किया, उस बॉस ने ही हमारे से नफरत करनी शुरू कर दी। जहां तक कि हमारे जो अपने माँ बाप थे, जहां तक हमारे जो अपने माँ बाप थे, उन्होंने भी हमारा साथ छोड़ दिया। जब हमारे ऊपर उस मालिक ने नामदान की बख्शिश की, ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि जो मालिक है, जो भगवान है, वो बहुत प्रेम करता है आपके साथ। इतना प्रेम करता है, इतना प्रेम करता है, मैं बता ही नहीं सकता। वो मालिक चाहता है कि आप ना अभी एकदम से जवान हो। मालिक से जब आप नामदान लेते हो ना, आपकी इतनी उम्र नहीं होती तब। वो मालिक सोचता है अभी ये बिल्कुल जवानी में है, एकदम से जवान है। इसके जो बुरे कर्म है ना, जो इसने पिछले जन्मों में किए हैं, वो मालिक ये सोचता है, संगत जी गौर करना मेरी बात पर, कि इसके जो पिछले जन्मों के कर्म है, अभी ये बिल्कुल एकदम से फिट है, जवान है, वो सारे के सारे जल्द से जल्द मैं इसके ऊपर डाल दूं। ये अभी जवान है, जो सारा कुछ उसको ठीक कर सकता है। इसीलिए हमारे ऊपर बुरे कर्म, जो भी इल्जाम लगते हैं, कुछ भी काम बंद हो जाता है, ये सारा कुछ इसीलिए होता है। वो मालिक ना हमारे ऊपर सारे के सारे जो भी बुरे कर्म होते हैं, जल्द से जल्द खत्म करने के लिए हमारे ऊपर डाल देता है कि इसके ज्यादा से ज्यादा, जल्दी से जल्दी बुरे कर्म खत्म हो। जब तक इसके सारे बुरे कर्म खत्म होंगे, तब तक ये एक बुजुर्ग अवस्था में भी चला जाएगा और इसको अंदर से वो मालिक दर्शन देने के लिए तैयार भी हो जाएगा। तो वो मालिक की प्लानिंग होती है। हमारी जो प्लानिंग है ना, वो तो हमारी प्लानिंग है। उस मालिक की क्या प्लानिंग है आपको थोड़ी पता है। आपको कोई पता है? मेरे को बताओ कि उस मालिक की क्या प्लानिंग है। आपको नहीं पता, आपको कुछ भी नहीं पता। आपको ये नहीं पता आपके साथ आज शाम को क्या होने वाला है। आपको ये नहीं पता आज शाम को आपके साथ क्या होने वाला है, आपको नहीं पता, लेकिन वो मालिक को पता है। हमने संगत जी अगर उस मालिक से नामदान ले लिया है ना, हमें सिर्फ और सिर्फ उसको जरूरी समझना है। जिस दिन हम अपना जो नामदान लिया है उसको जरूरी समझेंगे, बाकी हमारे जितने भी काम हैं वो मालिक अपने आप ही कर देता है। हमारे जितने भी कोई रुके काम हैं, कोई पेंडिंग काम है, कोई भी बात है बन नहीं रही, अगर हम सारी चीजों को छोड़कर, सारी चीजों को एक साइड पर रखकर भजन सिमरन करना शुरू कर दे, वो मालिक आपके काम करता है।
तो जब वो मालिक काम करता है ना, वो कभी हारता नहीं, वो कभी पीछे नहीं रहता, उसकी हर समय जीत होती है। तो आपकी भी हर समय जीत होगी जब आप भजन करोगे और सिमरन करोगे। जैसी मैंने आपको आज आवाजें सुनाई है ना, आपको वो सुननी है। आपके अंदर वो मालिक का प्रकाश है, आपके अंदर वो मालिक का प्रेम है, आपके अंदर वो मालिक के लिए चाहत है, तो आपका जीवन, आपकी जिंदगी सफल है। देखो, ऐसे भी लोग हैं, ऐसी भी संगत है बाबा जी की हमारे साथ जुड़ी है, जो बोलते हैं हम बिल्कुल ही ऐसे हैं, हमारा जो कंडीशन है घर की बहुत खराब है। ऐसी भी मालिक की संगत है जो कहती है कि हमारे जो घर की कंडीशन है ना, बड़ी खराब है, बहुत ही खराब है। मैं ना संगत जी, जैसे आपको बातें बताता हूं, ऐसे मुझे भी सुनना पसंद है। उस मालिक की बातें हो बस, मैं दुनिया की बातें नहीं, उस मालिक के बारे में जो भी कुछ बोलता है कोई, मैं वो बड़े गौर से सुनता है, मुझे बड़ा आनंद आता है उसमें। एक मेरा दोस्त है, तो वो दोस्त ने मेरे को एक बात सुनाई थी कृष्ण महाराज जी की। कृष्ण महाराज जी की बात सुनाई उसने, कहता कि जब कोई इंसान कृष्ण जी से प्यार करने लगता है ना, लल्ला जी से, लड्डू गोपाल जी से प्यार करने लगता है, चाहे कोई बहन है, चाहे कोई भाई है, कहते कृष्ण जी उसका सब कुछ ले लेते हैं। वो मेरा दोस्त कहता, अगर कोई प्यार करने लग जाए ना उनको, कृष्ण जी क्या करते हैं, सब कुछ ले लेते हैं उनका। उनका जो काम करते हैं वो बंद करा देते हैं, वो ले लेते हैं। जो भी जिसके साथ वो प्रेम करते हैं उनके साथ लड़ाई झगड़ा करा देते हैं। जिस घर पर रहते हैं, जो काम करते हैं, जो बॉडी बना रखी शरीर है, जो हर एक चीज ही वो कहता कि कृष्ण महाराज जी अपनी ओर ले लेते हैं। जब वो बिल्कुल जीरो हो जाता है, जब उसके पास कुछ रहता ही नहीं है, तब कृष्ण जी उसको मिलते हैं। कहते कृष्ण जी ना उसके साथ क्या करते हैं, सारा कुछ ले लेते हैं। लेकिन हमारी सोच उलट है। हम कहते हैं हमने भगवान को मानना शुरू किया, हम पहले ऐसे नहीं थे, अब हम जब बहुत अच्छे इंसान बन गए हैं तो मालिक हमारे साथ गलत कर रहा है। लेकिन वो मालिक क्या करता है, आपका सब कुछ ही ले लेता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि वो देखता है कि अब इसके पास कुछ नहीं है, अब मैं इसके पास जाऊंगा। अब जब मैं जाऊंगा ना, तो इसके पास सिर्फ और सिर्फ मैं ही होऊंगा और कोई नहीं होगा। उस मालिक का जो प्लान होता है ना, वो प्लान होता है कि इससे मैंने सारा कुछ ले लिया, हर एक चीज ही मैंने इसको जो दी थी वो ले ली। अब मैं जाऊंगा ना इसके पास, ये मेरे से बड़ा प्रेम करेगा, मेरे को छोड़ेगा नहीं कभी भी। इसीलिए वो मालिक सबसे ले लेता है अगर कोई भी प्रेम करना शुरू करता है उस खुदा के साथ। ऐसे ही संगत जी हमारे वो मालिक बाबा जी है। जब हम भजन पर बैठना शुरू करते हैं, सिमरन पर बैठना शुरू करते हैं, बड़ी जिंदगी हमारी जो होती है चेंज हो जाती है, दुखों से भर जाती है, तकलीफों से भर जाती है, बहुत परेशान रहने लग जाते हैं। आखिर हुआ क्या, क्यों हुआ ऐसा, ऐसे बहुत परेशान रहते हैं हम। लेकिन वो मालिक है ना जो आपके कर्म काट रहा है, जो आपने पिछले जन्मों में किए थे, वो आपको बैठना है। अगर नामदान मिला है ना, तो आपको ऐसे नहीं करना कभी भी कि बैठेंगे नहीं, कल बैठ लेंगे, परसों बैठ लेंगे, नहीं। नामदान मिल गया है, उसी दिन उसी रात बैठना शुरू कर दो बस। आपको नहीं पता आने वाला दिन कैसे है, आपको कुछ नहीं पता। आप अपना जो भजन सिमरन है उसकी तैयारी करो, कल से नहीं करनी, आज से, अभी से करनी है। जो मन में आ रहा है ना, मैं कल सुबह उठकर सिमरन करूंगा या सिमरन करूंगी, भजन करूंगी, सुबह उठूंगी, कल नहीं करनी, आज करनी है, अभी करनी है। अभी अगर आपने किसी मेरे भाई ने काम पर जाना है, वो काम पर जाए, क्योंकि जो मालिक ने जिम्मेवारी दी है ना हमें अपने परिवार की, वो भी हमें निभानी है। अगर कोई बहन है, घर का काम करना, कुछ करना है, कर लो, कोई टेंशन नहीं है। सारा कुछ करके बाद में बैठ जाना। और रात होती है ना, जब जब हम रात सारा अपना काम कुम करके, हर एक चीज ही अपनी खत्म करके
जब हम सोते हैं ना, सोने से पहले उस मालिक की याद में बैठो। जब हम सोते हैं ना संगत जी, सोने से पहले उस मालिक की याद में बैठो। जब सोने से पहले उस मालिक की याद में बैठोगे ना, तब आपको वो मालिक सपने में भी दर्शन देगा। सपने में भी दर्शन देगा, और साथ ही साथ आपको हो सकता है जब आप भजन पर बैठो, सिमरन पर बैठो, तब भी वो मालिक आपको दर्शन दे दे। तो संगत जी, हमें भजन करना चाहिए, सिमरन करना चाहिए, और रोज करना चाहिए। चाहे आपके ऊपर बहुत ज्यादा मुश्किल पड़ी है, चाहे आपका जो दिन है बहुत ही ज्यादा खुशी वाला है, आपको भजन करना है, सिमरन करना है। एक बच्ची थी, बेटी थी एक, उस बेटी ने सवाल किया बाबा जी से, बाबा जी, जैसे कोई घर पर कोई बुरा वक्त आता है, कोई अच्छा वक्त आता है, दोनों ही टाइम हम कहते कि पाठ करते हैं। जो सिख लोग होते हैं वो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को लाते हैं, ठीक है। हिंदू होते हैं वो हवन कर लेते हैं। मुस्लिम होते हैं वो भी जो भी कुछ करते हैं वो करते हैं। क्रिश्चियन होते हैं वो अपनी जो उनकी मीटिंग होती है वो कर लेते हैं। कहते कि बाबा जी, हम तो रहते ही आपके पास है, हम तो रहते ही आपके चरणों में हैं। हर टाइम हम डेरे रहते हैं, घर जाते हैं, कभी कभी जाते हैं। हम लोगों को क्या करना चाहिए? बाबा जी ने बड़ा प्यारा उत्तर दिया। बाबा जी कहते हैं, देखो, जो हम भजन सिमरन करते हैं ना, जब बड़ी ज्यादा खुशी है हमारे घर पर, जितना हम टाइम भजन सिमरन करते हैं वो टाइम डबल कर दो। देखो वो मालिक की दया देखो, कृपा देखो कि हर समय हर टाइम ही वो ध्यान है ना जो मालिक का, सिर्फ उस परमात्मा की ओर है। क्योंकि जब हम भजन करते हैं, सिमरन करते हैं ना, हमारा जो ध्यान होता है, हमारा जो ख्याल होता है, वो मालिक की ओर होता है और किसी की ओर नहीं होता। इसीलिए वो मालिक कहता है कि अगर आपके घर पर कोई दुख आता है, भजन करो, सिमरन करो, जितना करते हो वो डबल कर दो। अगर कोई खुशी आती है, भजन करो, सिमरन करो, उसको डबल कर दो। वो मालिक की जो दया है ना, देखना बहुत ज्यादा होगी। तो मेरे पे बड़ी दया है, मेरे पे इतनी दया है, इतनी दया है, मेरे को उस मालिक ने इतनी मुश्किलों से निकाला है कि मैं बता ही नहीं सकता आप लोगों को। कई बार ऐसे हुआ है, ऐसी जगह में फंसा जहां मुझे ऐसा लगता था बस आज जिंदगी जीवन बिल्कुल ऐसे ही है कि आज तो बस फंस गया तू। उस जगह पर भी उस मालिक ने मेरा हाथ पकड़कर फूलों की तरह मुझे वहां से निकाला। जो मालिक है ना, मुझे विश्वास है पूरा। आप लोगों को अभी विश्वास नहीं है, क्यों नहीं है? अभी अनुभव आपके साथ नहीं हुए, इसलिए नहीं है। जब अनुभव होने लग जाएंगे ना, आपने ना वो कृष्ण महाराज जी के एपिसोड देखे होंगे टीवी में, जैसे वो लीला करते हैं ऐसे हमारे ये मालिक भी लीला करते हैं। ऐसे कृष्ण जी ने आपके ना, कृष्ण जी के आप सब ने ज्यादातर एपिसोड देखे होंगे, कितने वो लीला करते हैं, चमत्कार करते हैं। ऐसे ही आपके साथ शुरू हो जाएंगे जब आप वो सिमरन करोगे, भजन करोगे, सेम ऐसी चीजें आपके साथ होने लग जाएगी। मेरा दोस्त था एक, तो काम कुम उसका बिल्कुल बंद था, ठीक है। तो उसके पास ना डेरे जाने के लिए पैसे बिल्कुल नहीं थे। उसका जो वॉलेट था, पर्स था उसका जो, उसमें कुछ नहीं था। उसको उसके एक दोस्त की कॉल आई कि मैं सुबह डेरे जा रहा हूं, तू जाएगा? तो उसने अपने दोस्त को नहीं बोला, उसने इस बात की इंसल्ट फील की कि अगर मैं इसको बोलूंगा ना तो मेरे पास तो टिकट के भी पैसे नहीं है, तो मेरी इंसल्ट होगी। अपना पर्स उठाता है, चेक करता है, पर्स उठाता है अपना, चेक करता है, पूरी तरह से चेक करता है, अच्छी तरह से, कुछ भी नहीं निकलता उसमें से, खाली होता है, बिल्कुल खाली होता है। उसके बाद क्या होता है, उसका दोस्त जो होता है वो चला जाता है अकेला ही। लेकिन अगले दिन ही उस मालिक का सत्संग था,
पहले दर्शन थे, जिस दिन उसने कॉल की सारा पर्स चेक किया, कुछ नहीं था उसके पास। अगले दिन क्या हुआ कि उसने अपना जो पर्स था, नहाया, कपड़े वगैरह चेंज किए। जब अपना उसने पर्स अपनी जो पैंट थी निकालकर दूसरी पैंट में डालने लगा ना, उसने देखा उसके अंदर पैसे थे। हुआ क्या, जो डेरे आने जाने का किराया लगता था, जितना का हम कंटीन में खाते हैं, उतने के पैसे उसके वॉलेट में आ चुके थे अपने आप ही। पहले उसने चेक किया, कुछ नहीं था। नेक्स्ट डे उसने जब चेक किया अपनी पैंट, उसने तो चेंज की, नहाया, जब अपना वॉलेट दूसरी पैंट में डालने लगा, चेक किया तो एकदम से उसको नजर आया कुछ तो है। देखा तो उसमें आने जाने का रेंट और वहां पे जो कंटीन होती है उसका, कि ये पूरा हो जाए इसका। फिर उसने कॉल की अपने दोस्त को कि कल जा रहा है? वो कहता हाँ मैं तो जाऊंगा, मुझे ले जाना कहता। उसने मेरे साथ बात शेयर की एक बार कि मैं ऐसे बहुत रोया उस दिन कि मालिक तो हमारी बात बात पर हेल्प करता है, हम क्यों ऐसे सोच लेते हैं कि वो मालिक हमारे अंग संग नहीं है। वो मालिक आपकी छोटी छोटी बात सुनता है। मुझे हंसी पता क्यों आ गई हंसी इसलिए आ गई, जितने भी बुरे काम होते हैं ना, हम ना छुप के करते हैं, छुप छुप के छुपाते ऐसे काम करते हैं जो बुरे कर्म होते हैं, ठीक है। हम ये सोचते हैं हमें तो देखा ही नहीं किसी ने, हमने तो बेवकूफ बना दिया लोगों को, मैंने जो करना था कर लिया, किसी को पता ही नहीं चला, ऐसे है ना। वो भई परमात्मा ते अंदर, वो परमात्मा ते अंदर है, उसने तो देखा सारा कुछ, उसने तो सुना सारा कुछ। बताओ मेरे को, आपने खोज, मेरी बात सुनो, आपने खोज किस बात की करनी है? परमात्मा की करनी है। बाबा जी कहाँ कहते हैं परमात्मा? अगर बाबा जी ये कहते हैं ना वहां ऐसे कितने किलोमीटर वहां हवेली है, वहां जाना है, फिर तो बात मानते हैं कि अंदर नहीं है, वो बाहर है लेकिन जब वो सतगुरु, जो संत बोल रहा है कि आपके अंदर है, ठीक है, जो संत है जब वो बोल रहे हैं कि आपके अंदर है, फिर आप अपने आप को अकेला क्यों महसूस करते हो? अपने आप को ऐसे क्यों समझते हो कि मैं अकेला हूं, मुझे कोई देख नहीं रहा, मुझे कोई सुन नहीं रहा? वो भई वो ਤੁਹਾਡੇ अंदर है, कहीं बाहर नहीं है। वो आपके अंदर है, वो आपकी छोटी छोटी चीज भी नोट कर रहा है। जहां तक वो मालिक कहता है, संत कहते हैं, चींटी होती है ना, जो कीड़ी होती है, चींटी जिसको बोलते हैं, उसके कदमों की आवाज भी उसको आती है परमात्मा को। संत कहते हैं जब चींटी चलती है ना, हमें तो दिखती भी नहीं है, कहते जो चींटी चलती है उसके जो कदमों की साउंड होती है, आवाज होती है, वो भी वो मालिक को सुनती है। बताओ, अगर वो चींटी के कदमों की आवाज सुन सकता है तो हमारे मन के अंदर क्या कर रहा चल रहा है, हम क्या सोच रहे हैं, हम आने वाले दिनों में क्या करने वाले हैं, क्या वो नहीं पता उसको? उसको सब कुछ पता है, वो जानी जान है। कहते हैं कि वो अगर हम कुछ भी ना बोले ना उससे, वो सब कुछ जानता है। तो चलो संगत जी, अभी समय हो चुका है, जो हमारी संगत ने, बाबा जी की संगत ने पिछले वीडियो में कमेंट किए थे, हम उसका आंसर आज की वीडियो में देंगे। क्योंकि जितनी भी संगत होती है उनके मन में ना कोई सवाल होता है, वो सवाल को लेकर बड़ा परेशान रहते हैं, क्या करे, किससे पूछे, क्या करे। फिर जब वो सवाल पूछते हैं, उनको उनका आंसर मिलता है, वो हल्के हो जाते हैं फूलों की तरह। तो बाकी अगर आपको आज का सत्संग थोड़ा सा भी अच्छा लगा है ना, तो प्लीज रिक्वेस्ट है आपके आगे, इस गुरु कृपा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस चैनल को, इस सत्संग को शेयर जरूर करें जितने भी आपके कांटेक्ट है, और स्टेटस पर जरूर लगाएं। तो संगत जी, सवाल जवाब शुरू होने वाले, प्रेम से सुनना। एक ना बहन है, इनका बेटा है। ये बहन अपने बेटे के लिए परेशान है। ये बहन कहती है कि जो इनका बेटा है ना, वो कभी कहीं गया, कभी कहीं गया, कभी कहीं से स्टडी की, किसी कनाडा, ऐसे बहुत सारा बहुत उन्होंने लिखा हुआ कि काफी स्ट्रगल किया उस बेटे ने।
तो ये कहते हैं कि मैं अपने बेटे को लेकर बहुत परेशान हूँ, बहुत तंग हूँ, बहुत डिस्टर्ब हूँ, क्या करूँ मैं। देखो पता क्या बात है बहन, कोई भी चीज है, कोई भी चीज है, अगर इंसान का जन्म ले लिया ना, समझो आपके कर्म थे तो आपने इंसान का जन्म लिया। अगर अच्छे होते तो जहां इस दुनिया में ना होते, स्वर्ग में होते। सचखंड में नहीं मैं बोल रहा हूं, स्वर्ग में। सचखंड अलग है, स्वर्ग अलग है। सचखंड वहां जाता है जो, वो अलग ही बात है। स्वर्ग है जो, वो भी एक दुनिया है, वो अलग दुनिया है। अब अगर बहुत अच्छे कर्म करती मेरी बहन तो आप स्वर्ग में होते। बहुत बुरे कर्म करते, सारे बुरे, फिर आपको इंसान का जन्म ही ना मिलता। आपने अच्छे भी किए, बुरे भी किए, आपको इसीलिए इंसान का जन्म मिला। ठीक है। अब जिस जिसके साथ आपने किया, जैसी जैसी फीलिंग आपने जैसे जैसे इंसानों को दिलाई, वैसी वैसी फीलिंग आपको लेनी ही पड़ेगी। आपका जो बेटा है, पिछले जन्मों में जैसी फीलिंग आपने अपने बेटे को दिलाई थी, सेम आपका बेटा आपको वो फीलिंग दिलाएगा। दुख दिए थे, डिप्रेशन दिया था, टेंशनें दी थी, सेम आपका बेटा आपको वो चीजें दिलाएगा। एक तरीका है इन चीजों से निकलने का, वो है सिमरन करते रहो हर टाइम और भजन करो। सिमरन देखो मन से करना होता है। हम चाहे किसी मार्केट में है, घर पर है, कोई घर का काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, मन से करना है, करते रहो, कर्म कटते जाएंगे। करते रहो, कर्म कटते जाएंगे, करते रहो, कर्म कटते जाएंगे। जब पूरी तरह जो कर्म चल रहा है ना बुरा, खत्म हो जाएगा, फिर आपका घर खुशियों से भर जाएगा। जहां भी आपका बेटा सेट होना चाहे वो फिर हो जाएगा। कर्म है जे उस बेटे के, वो मालिक है ना जो जरूर दया मेर करेगा। विश्वास रखो मेरी बहन, विश्वास रखो, विश्वास के बेड़े पार है। अगर विश्वास नहीं तो फिर बेड़ा पार नहीं, विश्वास है तो बेड़ा पार है। अगला कमेंट भी इन्हीं बहन का है, कहते हैं कि मैं बठिंडा से हूं। ये बठिंडा से है, सरोज। कहते वीर जी मैं सरोज बठिंडा से, आपका सत्संग सुबह उठते ही सबसे पहले सुनने की चाहत होती है, क्योंकि बाबा जी ने जाने कितने अनमोल शब्द हमारे लिए भेजे होते हैं। तो आज का सत्संग मेरे ऊपर ही था कि बैठे बैठे जाती हूँ। तो वीर जी आप ये जरूर बताएं कि हम जो जैसे कभी कृष्ण कृष्ण लीला देखते हैं, देखो कोई भी आप प्रोग्राम देखते हो ना, ये तो आप देख रहे हो, उससे आपके कर्मों का क्या मतलब। कृष्ण लीला देखते हो, बड़ा अच्छा लगता है। कोई और देखते हो, साईं बाबा जी का देखते हो, कितने एपिसोड आते हैं, ठीक है। वो जब देखोगे ना आप, आपका प्रेम और ज्यादा उस माली के साथ होगा। पता क्या चीज है, हमने जैसे आपने कृष्ण जी का प्रोग्राम लगा रखा अपने घर पर, ठीक है, आपने लगाया, आपके बच्चों ने लगाया, जब आप उसको देख रहे हो ना कि भगवान कैसे मदद करता है, कैसे लीला करता है, वो सारा कुछ देख के ना मन में और चाहत और प्यार बढ़ता है उस मालिक के प्रति, है ना। तो ये कुछ अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। देखो लेकिन मन में सिर्फ तस्वीर, मन में सिर्फ ख्याल, मन में सिर्फ सिमरन उस मालिक का रखना है जिससे हमने नामदा ले लिया है। अगला भी इन्हीं बहन का कमेंट है, कहते हैं कि आंसर देने की कोशिश, सिमरन समय करते रहो बाबा जी, हमेशा आपको आप भजन सिमरन करते रहो, बाकी वो मालिक सब कुछ कर देगा। अगला जो कमेंट है जे पंचकुला से है, कैसे हो आप, सारी रात जागते हो, आप कब सोते हो, सत्संग करते हो, और कितनी देर सोना चाहिए और जागना चाहिए। जे पंचकुला से है, जे कहते हैं आप अगर सारी रात जागते हो तो फिर सोते कब हो, और अगर सारी रात जागते हैं या फिर हमें कब तक जागना चाहिए, कब सोना चाहिए। देखो एक होता है नॉर्मल इंसान जिसको 6 से 8 घंटे की नींद जरूरी होती है। एक होता है
जो परमात्मा के साथ जुड़ चुका है, जो परमात्मा के साथ जुड़ चुका है, वो चाहे 1 घंटे में अपनी पूरी नींद पूरी कर सकता है, चाहे वो 2 घंटे में अपनी पूरी नींद कर सकता है, वो उसके ऊपर है। जब वो परमात्मा मिल जाता है ना, फिर जो हमारा ये शरीर है, सिर्फ इसे थोड़ी सी रेस्ट की जरूरत होती है और कुछ भी नहीं। तो ये अगर नॉर्मल कोई इंसान है, 6 से 8 घंटे अगर उस मालिक से मिल चुका है, तो वो तो फिर उसको पता है कि वो सोता है नहीं सोता, कितना टाइम सोता है। अगला जो कमेंट है, कहते हैं बाई जी मैं सोनी यूपी से, मैं कह रही थी कि बहुत अच्छा सत्संग और बहुत ही अच्छी साखी लेकर आए हो, दिल से थैंक्स भाई जी। ऐसा लग रहा था कि सारा सत्संग सारा मेरे ऊपर ही था। रोज ही लाइक करती हूँ। आज तो मेरे मम्मी ने भी अपनी फ्रेंड को बोला कि गुरु कृपा फैमिली वाला सत्संग देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। कमेंट पढ़ने के लिए दिल से थैंक्स। तो आपका थैंक्स है, आपकी मम्मी जी का थैंक्स है, आपकी मम्मी जी ने जिनको सत्संग भेजा, अगर वो आज सत्संग सुन रहे हैं, उनका भी दिल से थैंक्स है। अगला जो कमेंट है जी कमलेश जी हिमाचल ऊना से, भाई जी आज का सत्संग बहुत अच्छा था। सत्संग सुनकर बहुत शांति मिलती है। आपका और बाबा जी का लाख लाख शुक्र है। सुपर थैंक्स भाई जी। अगला जो कमेंट है, कहते हैं कि एकादशी व्रत पर बोलना चाहूंगी। बड़े हजूर बाबा जी सत्संगों में बोला करते करते थे, हाथी का पाँव में सबका पाँव, मतलब नाम जप में हर व्रत से कोई गुना ज़्यादा फेल मिलता। तो हाँ, तो ये तो आपने बिल्कुल ठीक कहा, फल मिलता। तो वीर जी, कलयुग में नाम से बड़ा कुछ भी नहीं है, तो प्लीज़ संगत को बताए, आई रिक्वेस्ट यू। तो देखो मेरी बहन, आपने मेरी बातें सुनी होगी कल की, है ना। मैंने तो पहले ही बोला कि मैं तो हूँ ही सिख फैमिली से, मुझे तो इन चीज़ों का पता भी नहीं क्या होता है जी, है ना। तो बाकी जैसे आपने बोला कि हाथी के पाँव से बड़ा कोई पाँव नहीं, उसके पाँव के नीचे सभी के पाँव आ जाते हैं। तो वो पाँव कौन सा है? जो हमें मालिक ने नाम दे रखा है, दे रखा है, उसका जप करते रहो, सिमरन करते रहो, उसी में सारा कुछ आ जाता है। अगला जो कमेंट है, कहते हैं भाई जी आपका सत्संग बहुत ही अच्छा लगता है। भाई जी मैं सेवा पर नहीं जा पाती हूँ, घर में ही बहुत जिम्मेदारी है, ज्वाइंट फैमिली है, ज्वाइंट फैमिली में रहती हूँ, नामदान की बख्शिश हो चुकी है हजूर जी से। मन तो बहुत करता है पर मैं जा नहीं पाती हूँ, तो भाई जी मुझे क्या करना चाहिए? जम्मू से हूँ। तो देखो बहन, कुछ नहीं करना आपने, नामदान की बख्शिश हो गई तो बड़ी मुबारक है। बस उसका नाम जप करो, भजन करो, जो उसने बताया था जब आपको नाम मिला था ना, जो चीज़ें वहाँ पर बताई गई थी सेम करनी है, उसको फॉलो करो। मोबाइल आपके पास है, मोबाइल में सत्संग सुन लिया करो, बाबा जी का, बड़े बाबा जी का। अगला जो सवाल है, कहते हैं कि आपका सत्संग बहुत अच्छा लगता है। जिस दिन जिस दिन की आपका सत्संग सुनने लगी हूँ जिस दिन की आपका सत्संग सुनने लगी हूँ, बहुत ही अच्छा, बहुत ही भजन सिमरन पर बहुत ही मन लगता है और दिन में बैठ जाती हूँ 2-3 बार। थैंक्स विची, थैंक्स। तो आपका भी थैंक्स है सुनीता रानी जी। अगला जो कमेंट है जे हमारी जया बहन जी है, कहते हैं विजी मैं ठीक हूँ बाबा जी की दया मेरे से। विजी मुझे तो नींद ही नहीं आती, ना ही भजन के टाइम ना ही सिमरन के टाइम। आपने किसी बहन को कहा हस्बैंड और बच्चों को खुश रखो, क्या विजी ये सिर्फ वाइफ का काम है उनको खुश रखना? हस्बैंड और बच्चों का भी तो फर्ज है कि अपनी वाइफ को खुश रखे। अपने बच्चों को भी कहना कहना कि वाइफ और बच्चों को भी खुश रखे। विजी कुछ कुछ गलत कहा हो तो माफ़ करना। विजी मुझे आप ऐसे कहो करो कि मेरी प्यारी बहन, मुझे अच्छा लगता है। सऊदी अरबिया से आपकी बहन जया। जैसे जया बहन जी ने बोला है ना, देखो ये एक चैन है। फैमिली किसे बोलते हैं? चैन होती है, ठीक है।
बाइक होती है ना जो, जब तक उसकी चैन ठीक से पड़ी हुई है, उसमें चल रही है, तब तक वो बाइक चलेगी। जैसे ही चैन टूटती है, बाइक रुक जाती है। ऐसे ही हमारी फैमिली की चैन होती है। हमें सबको एक समान, सबको प्यार देना चाहिए, मिलकर रहना चाहिए। लेकिन ऐसे होता है जो घर की बहनें होती है, मीन्स की वाइफ होती है या मदर होती है, उनकी थोड़ी जो बात है वो ज़्यादा मानते हैं ना घर वाले बच्चे भी। अगर कोई मुश्किल आई हमारी फैमिली में ना, हमें ऐसा नहीं एक दूसरे को बुलाना छोड़ दो, ऐसे बैठो, बैठ के उस चीज़ का हल करो, फिर से हंसो, खेलो, आनंद से अपनी लाइफ, आनंद से अपनी फैमिली को जियो। ठीक है जी, आनंद से अपनी फैमिली को जीना है। बच्चों को भी अपनी मदर की बात माननी चाहिए, और जो हस्बैंड है, जो मेरे भाई है, उनको भी बात माननी चाहिए। अगला जो कमेंट है, कहते हैं कि वीर जी, जो आपने 16 दिसंबर वाला सत्संग एक सुनहरे सुनारी बातों थी, वो आपने बताया ही नहीं। तो अभी मुझे याद नहीं है 16 दिसंबर वाला सत्संग था जो, उसमें क्या था मुझे नहीं याद। मेरे सत्संग तो याद है, क्या बताना था अभी मैं भूल चुका हूँ, शायद मैंने बता दी वो बात। अगला जो कमेंट है, कहते हैं कि आपका सत्संग बहुत अच्छा होता है, हमेशा ही बहुत बारीकी से समझाते हो आप, दिल से धन्यवाद। शुक्र है बाबा जी का और आपका भी, इतने अच्छे से मोटिवेट करते हो। फ्रॉम जलंधर, जसवीर कौर जी, आपकी बहन। अगला जो कमेंट है, सुखविंदर कौर जी होशियारपुर से, कहते हैं बहुत बहुत अच्छे से आप गाइडेंस वाला सत्संग, नॉलेज वाला सत्संग होता है, एनर्जी आती है, सत्संग बहुत अच्छा होता है, सवाल जवाब भी बड़े अच्छे होते हैं। सुखविंदर कौर जी होशियारपुर से। अगला जो कमेंट है, छत्तीसगढ़ से प्रीति जी, भाई जी हमें बाबा जी यहाँ छत्तीसगढ़ में सत्संग और दर्शन देने अच्छा, बाबा जी बड़ी दया हुई, तो भाई जी हम भी वहाँ सत्संग दर्शन के लिए जाएंगे। तो ये छत्तीसगढ़ से मेरी बहन थी, तो बड़ी खुशी की बात है, जाओ आप। बाकी बड़ी खुशी की बात है, जाना चाहिए आपको, जाओ आप दर्शन करना। अगला जो कमेंट है, कहते हैं वीर जी आप बहुत अच्छा सत्संग करते हो, मैं डेली सुनती हूँ आपका सत्संग। मुझे 1 साल होने वाला है नामदान मिले हुए। वीर जी मैं सिमरन पर तो थोड़ी देर बैठ जाती हूँ, बाबा जी की दया मेरे से, पर भजन पर 5 ही मिनट, ज़्यादा नहीं बैठ पाती। तो भैया जी बताओ, भजन का टाइम कैसे ज़्यादा करूँ, और कभी कभी तो टाइम ही नहीं देती सिमरन भजन को। तो बाबा जी आपको हमेशा खुश रखे। देखो पता क्या बात है, कोई भी आदत है ना अच्छी वाली, जल्दी नहीं पड़ती, बुरी बड़ी जल्दी पड़ती है। बैठना पड़ेगा, हमें ही बैठना पड़ेगा। लेकिन अगर एज बहुत हो चुकी है, शरीर में कोई प्रॉब्लम है, फिर हम जो भजन है किसी और तरीके से भी कर सकते हैं। जैसे मान लो हमारे घर पर चेयर होती है, कुर्सी होती है ना, उसके ऊपर अपनी बाजू रख के, चौंकड़ी लगाकर, रीढ़ की हड्डी सीधी करके ऐसे भी बैठ सकते हैं। नहीं तो जो बरागन होती है उसके ऊपर हाथ रख के बैठ सकते हैं। तो ये हमारी कंडीशन है कि कंडीशन कैसी है हमारी। अगला जो कमेंट है, कहते हैं आपकी बहन सोनिया, आप कैसे हो, आज मन हुआ तो सोचा आपको मैसेज कर दूं, थोड़ा शादी की वजह से बिजी हूँ, पर आज मैं पेंडिंग सत्संग सुन लिए, सिमरन भजन भी करती हूँ, आपका सत्संग और साकी बहुत ही अच्छी है, थैंक्स वीर जी। तो ये सोनिया जी थे। अगला जो कमेंट है, कहते हैं वीर जी मैं भाई जी जब सिमरन पर बैठती हूँ, मेरे को भी बहुत नींद आती है और सपने भी आते हैं, आज का सत्संग तो मेरे लिए ही था। वीर जी शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, आपकी बहन नीलम, गढ़ गढ़शंकर, गंगा नहीं, गढ़शंकर, हाँ, नीलम जी गढ़शंकर। अगला जो कमेंट है ये माता जी है, कहते हैं 2 मंथ से एक पाँव में दर्द रहता है, अब एक टांग में जबरदस्त दर्द बैठ जाता है, मालिक की मौज है,
अकेल मैं परमात्मा तो बिना मेरे, देखो पता क्या बात है माता जी, ये सारे हमारे कर्मों के कारण है। इसीलिए मैं बोलता हूँ सबको, अभी हमारी जो शरीर की कंडीशन है ना, अभी हम जवान हैं, अभी कोई काम करेंगे बड़ी जल्दी कर पाएंगे, बुढ़ापे में कोई काम करेंगे वो जल्दी नहीं कर पाएंगे। तो आपको बैठना है, अभी बैठना शुरू कर दो। अगर अब के बैठे आदत पड़ गई, फिर बुढ़ापे में भी बैठ पाओगे, लेकिन अगर बुढ़ापे में जाकर बैठने की कोशिश करोगे, शरीर बैठने नहीं देगा आपको। वे जी आपकी बहन बाबा जी से दुआ करती है, मेरा मेरा भाई हमेशा तंदुरुस्त और खुश रहे, सत्संग करते रहे। वे जी बाबा जी जल्दी से आपकी प्रॉब्लम खत्म कर दे। तो अगला कमेंट इनका है, वे जी आज भी आपका सत्संग बहुत अच्छा था और क्वेश्चन आंसर भी बहुत अच्छे थे। वे जी आपका सत्संग बहुत ही अच्छा लगता है। वे जी आप बहुत मेहनत करते हो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ। तो आपका भी सभी का शुक्रिया है कि आप सब सत्संग सुनते हो, कमेंट करते हो, हमें अपना कीमती समय देते हो। अगला जो समय कमेंट अगला जो कमेंट है, कहते हैं वीर जी मुझे पहले नींद आती नींद आती थी, लेकिन जब से आपका सत्संग सुनने लगी हूँ, तब से भजन सिमरन का भी टाइम पहले से ज़्यादा हो गया है। आपका सत्संग आज बहुत ही अच्छा था, रोज ही आपका सत्संग बहुत ही अच्छा आप करते हो। बाबा जी आपको आपको जो भी समस्या है जल्दी से ख़त्म कर दे। तो शुक्रिया। ये अनीता जी, अनीता रानी जी हरियाणा से, अनीता रानी जी बहुत बहुत धन्यवाद है आपका और आपकी फैमिली का, आपके बच्चों का। दिल से, दिल्ली से गीता जी, भाई आजकल बहुत ठंड हो रही है और भजन सिमरन करने का बहुत ही आलस आने लगा है। कभी कभी तो मैं उठ भी नहीं पाती हूँ, क्या करूँ? तो कैसे करूँ भजन सिमरन, प्लीज बताएं। देखो गीता जी, ये तो है नहीं कि वो मालिक अगर आप नहीं करोगे तो वो आपको देगा नहीं। आपकी जिंदगी के लिए, आपकी जिंदगी को जीने के लिए वो आपको सारा कुछ देगा जो हमें जरूरत होती है, लेकिन वो आप आपको नहीं मिल सकता। अगर आपने उसको देखना है, उसको मिलना है, तो भजन सिमरन तो करना पड़ेगा। ठंड है तो क्या हुआ, गर्मी आ जाएगी, गर्मी में बोलेंगे गर्मी बहुत है, बैठा नहीं जाता। ठंड में मैं बोलता हूँ सबको एक चीज बोलता हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगती है जो सर्दी होती है ना। कारण क्या है कि अपना रूम डोर क्लोज करके, अपने ऊपर कपड़ा डाल के, रजाई में कंबल में नीचे बैठ सकते हैं बड़े आनंद के साथ। देखो गर्मियों में क्या होता है, एक तो हमारा मूड अच्छा नहीं होता, गर्मी के कारण चिड़चिड़ा सा होता है। दूसरा गर्मी बहुत लगती है, अगर लाइट चली गई ये प्रॉब्लम, पंखे की आवाज़, एसी की आवाज़, कूलर की आवाज़, बहुत गड़बड़ होती है। सर्दियों का जो देखो ना, कूलर की आवाज़, पंखे की आवाज़ कुछ नहीं, ऊपर से अपने आप को एकदम से बैठ जाओ कंबल में लपेट कर, आनंद आएगा। लुधियाना से आज का आज ये है कि आज ये कहते हैं कि वे जी मैं लुधियाना से, आज का सत्संग बहुत अच्छा है, बाबा जी सब पे दया मेहर करे। अनीता देवी जी हमारी बहन कहती है कि बहुत ही अच्छा सत्संग किया आपने। भाई जी ये बात तो आपने सही बताई है कि सोने से क्या मिलेगा, हमारी ज़िंदगी रोज़ की रोज़ ख़त्म हो रही है, हमें भजन सिमरन करना चाहिए। लड़कियां भी ठीक है, मैं भी ठीक हूँ। जो लोहड़ी है इन्होंने नहीं मनाई थी, इनके गांव में कोई इस दुनिया में नहीं रहा इसी कारण, बाकी कोई बात नहीं है। आप अनीता देवी जी भजन सिमरन करो, ज़्यादा से ज़्यादा करो। अगला जो कमेंट है, कहते हैं कि आपका सत्संग डेली सुनती हूँ, बहुत अच्छा होता है, लाइक कमेंट नहीं कर पाती, जो भी मन में कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका आंसर क्वेश्चन आंसर में मिल जाता है। वेची मैं जब आंखें बंद करके सिमरन करती हूँ तो मुझे नींद पड़ जाती है, लेकिन जब आंखें खोली रखती हूँ तो अच्छी तरह से सिमरन हो जाता है, तो बाबा जी का चेहरा भी दिखता है। तो वे जी आप बताओ क्या करूं। हिमाचल प्रदेश से, देखो कोई बात नहीं है, आप अपना 2 घंटे का सिमरन करो। अगर ऐसा फील हो रहा है आपको
कि आंखें खुली से ही दिख रहे हैं तो फिर तो बड़ी अच्छी बात है। सिमरन 2 घंटे का करके भजन करो, भजन के टाइम आंखें बंद कर लिया करो, कोई बात नहीं है, ठीक है। बाकी नींद की जो कंडीशन है, जो हमने कल सत्संग डाला था, वो आप एक बार सुनना। मेरे कहने का मतलब है, जिस जिस वीडियो में आपने जो कमेंट किया है वो एक बार दोबारा सुन लेना, फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी नींद के बारे में। अगला जो कमेंट है, कहते हैं वीर जी आपका सत्संग बहुत ही अच्छा लगता है, सच में मैं आपका जितना भी शुक्रिया करूं कम है। कुछ ही दिनों से आपका सत्संग सुन रही हूं, सत्संग सुनकर लगता है जीवन सफल हो गया है। मेरे माने जाने की क्वेश्चन डब्स थे, अच्छा मेरे मन में कोई सवाल थे, वो दबे हुए थे तो आपने सब क्लियर कर दिए। थैंक्स यू बेटा जी। आपका नाम और एज जानना चाहती हूँ। विची कहूँ जय बेटा जी, कहूँ आपको, क्योंकि मेरी एज 70 प्लस है। तो एनी थैंक्स आपका बाबा जी का, थैंक्स यू। तो अगेन थैंक्स यू। तो देखिए आपकी एज है, जो जैसे अगर आपकी एज है ना 70 प्लस आपने लिखी है, तो आप बेटा बोल सकते हो मुझे, क्योंकि अभी मैं आधे से भी आधा हूँ तो आप मुझे बेटा बोल सकते हो। बाकी देखो कोई भी चीज़ है ना, हम उस चीज़ को जानना चाहते हैं। जैसे आपने लिखा मैं आपको जानना चाहती हूँ, ये है वो है, आप मुझे भूल जाओ, मैं एक स्पीकर हूँ, ठीक है। आप ना मुझे भूल जाओ, मैं कौन हूँ क्या हूँ, मैं एक उस मालिक का स्पीकर हूँ, ठीक है। तो मैं आपको जो बोल रहा हूँ, जो मैं आपको बता रहा हूँ, आपने सिर्फ वो बात करनी है, ठीक है। मेरे कहने का मतलब है भजन और सिमरन। जब आप अपना भजन करोगे, सिमरन करोगे ना, आपको अपने आप ही एक एक करके सभी सवालों के आंसर अपने अंदर से मिलते जाएंगे, ठीक है जी। तो ये विद्या अरोड़ा जी हैं, तो बड़ा बढ़िया लगा इनका कमेंट पढ़ के, तो आप हमें बेटा जी बोल सकते हो। तो आज इतने ही थे कमेंट खत्म हो चुके हैं। सत्संग था जो, वो कैसा लगा, कमेंट थे जो, वो कैसे लगे, जो हम बातें करते हैं आपके साथ, क्या आपको अच्छी लगती है या नहीं अच्छी लगती, हमें कमेंटों में जरूर बताना। और इस गुरु कृपा चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लो। कमेंटों में अपना नाम, अपने शहर का नाम, जो भी आपके मन में कोई सवाल है आप हमें पूछ सकते हो। हम आपके सवाल का आंसर अपनी अगली वीडियो में जरूर देंगे। और अगर लाइक नहीं किया, लाइक कर दो। अगर हाइप की ऑप्शन आ रही है ना, एक हाइप की ऑप्शन भी आती है, हाइप भी जरूर किया कीजिए। और शेयर करो स्टेटस पे, सब जितने भी हैं स्टेटस पर लगा देना सत्संग, ठीक है। आपने आज हमें अपना बहुत कीमती समय दिया, हम दिल से धन्यवाद करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।